विशुरूप पांडव कौरव की सेना में होना था शुरू संग्राम विकट बना दर्म शेत्र था कुरुक शेत्र ने जान पे दोनों गए अटक था किया प्रयास बहुत हरिने भाई से भाई नहीं बढ़ें पर दुर्योधन के हट कारण मजबूरन पांडव युद्ध लड पांडव की ओर थे स्वयम कृष्ण विपरीत अक्षुनी सेना थी इस ओर दिवस्वनिगरधारी उस ओर अधर्म की रहना थी माधव पहले ही बोले थे मैं शस्त्र न कोई चलाओंगा सार्थी बनू और रत हाकूं तुझे सही मार्क दिखलाओंगा सार्थी बने यदियद नंदन अर्जुन को कैसी फिक रहे हर बला रहे कोसों दूरी जिस दल गोपाल का जिक्र रहे राजाओं की सैनिक टुकड़ी कौरव पांड़ों में बट गए थी आमने सामने थे दोनों सारी सेनाएं डट गए थी दिखता कौरव पलड़ा भारी एक से एक वीरों का दल था कोई दस हाथी कोई सो हाथी कोई सहस्र हस्ति बाला बल था द्रोन क्रपा संग भीश्म खड़े दुर्योधन के संग खड़ा थकन जै द्रत दुशासन और शकुनी कौरव से ना का किया वरणू कई महावीर कौरव दल में पांड़व संग कृष्ण तुचिंता कौन उस ओर हों कितने बल्शाली काना के आगे गिंता कौन अनुने कर बोले पार्थ तभी माधव उस और हैं अपने जन इनसे कैसे मैं युद्ध करूं असमंजस में है मेरा मन कंगा सुथ तो मेरे दादा है उंगली गह गुजरा है बचपन मेरा रोम रोम आभारी है उनसे ही पाया हों कुशल अगर धनुविद्या में ये गुरू द्रोण की शिक्षा है इनके विरुद्ध संग्राम करूं माधव ना मेरी इच्छा है रही कृपा चायर की कृपा सधा उनके विरुद्ध ना जंग होए विंती है शाम करो ऐसा ना युद्ध ठने ना रण होए पूरा कु जिससे नहीं भीशन युद्ध ठने केशव ना चाहत राज मिले भिक्षा से जीवन जी लूंगा ले लेने दो सामराज सकल निज इच्छा से सब दे दूंगा बारे वर्षों तक वन में रहा अग्यात वास एक साल जिया अब नहीं है इच्छा राज मिले रहना साधारन मा कंडीव सरक्ता हाथों से तनमंजोरों से कांप रहा ना युद्ध कदापी करूं केशव मैंने निजमन की बात कहा स्वजनों से लड़ने से अच्छा चुलू भर जल में डूब मरूं ए कृष्ण घोष्णा सुनों मेरी करकोट यतन ना युद्ध करूं सब ध्यान से सुन मुरारी में तब अर्जुन से माधाव बोले पेपार्थ मेरी एक बात सुनों दिखलाओ ना खुद को भोले तेरे अनुने पर रथवान बना जो कहता हूं वो अपनाओ अत्रिक्त युद्ध ना कोई मार्ग बिन लड़े लोट करना जाओ छोड़ो का हैरता वीर बनो रथ पेश बची अब गहो शस्त्र और जुद्ध करो हुई वीर गती तो स्वर्ग मिने जय पाया तो धरती का सुख निश्चय करके गांडी उठा बदने मरने का ना कर दुख रण से भागा तो सुन अर्जुन जग कहे नपुनसक तुझे सदा तज यश अप्यश अपमान मान ह को जाने दे जो भागिवदा जो योग बनाया समय चक्र नामों निशान ना पाएंगे जितनों के तुने नाम लिए सब के सब मारे जाएंगे होगा विनाश पत्हीन है जो कोई शोक न कर ना कोई गिले तु सखा मेरा सो मैं चाहूं तुझको जग में सम्मान मिले करता धरता मैं स्वयम एक बढ़ भागी तू जो बना निमित चल उठने स्वार्त समर कर तू है बस इसमें ही तेरा हित बहु विधी और बहु उपमानों से केशव किरीट को समझाया संशय मन से न मिटा कोई अभी था भारत घबराया बहु प्रश्न किया जब भाव तो क्रिश्न ने अद्भुत पा एक बात सही तू चौरा सी के चक्कर में कितनी योनी में जन लिया मैं परम पुरुष हरी अभिनाशी ना जन्मा मरा न भोग किया तेरे सब जन्मों का ग्याता पर तुझे ग्यात ना कौन में क्या सो कहता जो वैसा तू कर मुझ माधों की अनुकम पापा सब धर्म कर्म को चोड़ पार्त मुझ कृष्ण शरण में तू आजा मैं नश्ट करूं सब पाप तरे मेरी बहां पकड़ मुक्ती पाजा ना विद्वत सूर्य चंद्रतारे फिर भी मैं अकुट उजाला हूं वहां जाकर कोई न लोटा है मैं जहां का रहने वाला हूं धाम परम्क मानंद परम प्रकाष परम्सुख है हर्पल आश्रन मेरे मेरा सेवक वन उस पर्म ड्राम को अर्ज़ी चल्थ में है अस्त तो मेरा मैं ओमं नाध में रहता हूं 3 3 3 translate में अंच मेरा सुन पार्त सत्य में कहता हूं प्रम्हांड सकल सूरज तारे सब ग्रह नक्षत्र आकाश गंग सुर्नर किंश गंधर्व असूर जड़चेतन सब है मेरे अंग। मैं निर्माता संगार स्भाइम मैं जन्म हुं और मरन हुं मैं स्थली मिरचनाकार रही मैं जेज़त था मैं उधिज हूं। कि अंडज और मैं सवेद ज़ दाने में अंकुर मैं बनता जलसागर प्राणी मेमें अच मैं घड़ा हूं खुद आकर्शम मैं प्रसंथ और क्रिक्रती सकल और काम क्रोध मधलोब हूं मेरे बखत जहां मेरा गान करें मैं वहां स्वयम को पाता हूं प्रेमी कातर कुछ भी करता मेरे भक्त मेरी दुर्बलता है उस पर यदि आच आये कोई तब विधी विधान भी हिलता है मैं काल परे कल्पना परे मन मुद्धी में ना आता हूं ब्रह्मांद अखिल में ना सिम्टूं पर भक्त रुदय में समाता हूं मेरे सखा अब बात सुनो तुम्हें दिव चक्षु पहुचाता हूं है आज उठी एक माज अजव तुझे विश्व रूप दिखलाता हूं सब छोड वहम और देख स्वयम मेरी उपमा है कितनी भारी ऐसा मेरा रूप न लखा कोई अब तक जन में जो नर्नारी इतना कहकर रत से उत्रे कौंते के संग में गिर्दारी अर्जुन प्रसन्वा डरे भी थे पर मन में थे अतियावारी माधव ने अपना सहज रूप फालगुन के आगे ख़़ा गिया फिर रहत बनाया कात प्रभू अंबर्थक खुद को बढ़ा गिया ये दिश्य देखते अन्य तीन आनुमान बर्वरिक और संजय कर रहे कृष्ट विस्तार रूप कर компании अनंजय अंगिनत हाथ अंगिनत शरण अंगिनत रूप अंगिनत शीच अंगिनत नेत्र और मुक अनंद धर्थी अंबर्थक जगत एश अंगिनत दिव्य आभू शनमें अंगिनत दिव्य हत्यार लिये चव और महती दिव्यगंद मादाउने अतिविस्तार किये प्रतिरोम कोट रविका प्रकाश आभाचम के जगमग जगमग एक दिव्य उजाला पसर रहा कौंतेह को बहुत अचमबाता है जब देखा हरी के शीश और अरवों करभों मुखमंडल थे नहीं दिखता प्रभुका और छोर लाखो शंकर प्रम्हा दिखते लाखों सुर और लाखों गनेश लाखों दिखशेतर और लोगपाल लाखों कुवेर यम और शेश अगनी और वरुण देव लाखों रिश्मुनी लाखों मानव लाखों कि नर गंधर्व यक्ष देवता पित्र लाखों दानव विक्राल रूप मुक्वला हुआ जिसमें दिखता ब्रह्मांद सकल लाखों अब गंगा ग्रैतारे जिस देख धनन जय हुआ विकल एक ओर से मों में समा रहे पशुपक्षी तरुगिर नर्नारी एक और सिजन में ये सारे लीला विराट करेंगिर धारी भारत ने देखा निगल उठे कौरों पंडव के सबीर जिस देख डर गया गुडाकेश तनकापा और मनता अधीर तब स्वेच सिथा वो भीग गया सब रोम पार्त के फूल गए भैबीत हुए अर्जुन इतना है कौन है क्या सब भूल गए मस्तिश्क में रक्त वाहिनी अब प्रवाहित ना हो बाएगी अर्जुन को लगता था जैसे अभी हिर्दय गती रुख जाएगी ये सका तो है प्रमांट पदि जिसे समझा था मैं हम जोली थर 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 मुक्से ना निकले एक बोली अर्जुन साहस करके बोला ए माधो केशव गोपाला अतिसे भैवीत हुए अधननन प्रभु रूप तजो यह विक्राला ए आधि परुष ए अधिनायक प्रभु आप ही जगत नियनता है जग के प्रतिपालक जनक आप है स्रजन आप ही हनता है वेधों के ज्याता आप ही है और आप ही है प्रभु परमधाम एन गिनत रूप तेरे जग में कणकण में बसता तेरा नाम ब्रह्मा विश्णू शंकर गणेज यम अगनिवायू चंदार अभिकर है नात आप ग्रहतारे हैं है कोटी नमन करता किंकर धर्ती अंबर तक जो कुछ भी गोविंद की सब में प्रस्तुति है ए नमस्कार है कोटी नमन सेवक करता इस्तुति है ए दीन भंद मुह शमा करो मैंने तुमको मानाव जाना हूं पंच तत्व का तुछ जीव गोविंद तुझे नहीं पहचाना ए मधुसूधन अब क्रपा करो निजसेच रूप में आजाओ मेरे ज्यान चक्ष कुल गए प्रभू क्या आज्या है प्रभू बतलाओ संकेत भिते राशरोदार सुईकार करो दासत्त मेरा माधव अब सब कुछ आप ही है नहीं शेश बचा अस्तत्त मेरा जब किया चिरोरी कुंती सुथ हरी विश्व स्वरूप समेट लिया कर सहज रूप तब वास देव कौन दे को फिर से अभै किया जब किया जब किया जब किया जब किया है